ऑयल का इशू आ रहा है कि यहाँ से बूट शॉर्टेज हो रहे हैं, तो ये उतार देनी है। टेपिंग बिल्कुल तरीका अगर आपको बताते हैं, सिलिकॉन लेनी है, इस जगह पे लगानी है। ऐसे लगाने के बाद ऐसे तो इसको थोड़ा सा घुमाना है। घुमाने के बाद ये अच्छे तरीके से कपड़े के साथ साफ़ कर दें। इस जगह से कोयल का बूट शॉर्ट नहीं होगा। ये ट्रिक आप इस्तेमाल करें। इसके ऊपर टेपिंग करने की ज़रूरत नहीं है। चारों कोयल से भी हमने टेपिंग उतारी है, चारों कोयल को टेपिंग हुई थी, लेकिन अभी चारों कोयल के बूट चेंज किए हैं, टेपिंग लगा के उतार के उसके बाद सिलिकॉन लगा के लगाई है। इंशाल्लाह गाड़ी के अंदर ये मसला नहीं आएगा। आपकी गाड़ी के अंदर अगर मसला आ रहा है, आपकी गाड़ी जर्किंग कर रही है, झटके लगा रही है, तो इसको सिलिकॉन लगाएं, लगा के अच्छे तरीके से बूट लगा के इसको साफ़ कर लें। इंशाल्लाह आपकी गाड़ी के अंदर ये जर्किंग आ रही थी, जो झटके लगा रही थी गाड़ी, ऑयल का जो मसला आ रहा था, चेंज करने की ज़रूरत नहीं। इस तरह कर लें, आपका गाड़ी का मसला इंशाल्लाह हल हो जाएगा। अलशी ऑटो के ये भी लक्षण है।